अस्सलाम वालेकुम गाइस, दिस इज़ हैदर फ्रॉम द पाकिस्तान गेमर्स चैनल। सो गाइस, आज हम लोग बिल्ड करने वाले हैं 60,000 की एक ऐसी बजट गेमिंग पीसी बिल्ड जो कि आपकी जो सब गेम्स हैं लाइक GTA 5, PUBG पीसी जो और इस तरह की जितनी भी गेम्स हैं लाइक फोर्टनाइट जो कि एक बैटल रॉयल है, और इसके अलावा ग्रैंड थेफ्ट ऑटो 5, इसके अलावा NFS पेबैक, नीड फॉर स्पीड और बैटलफील्ड, इसके अलावा जितनी भी गेम्स हैं वो आप 1080p मीडियम सेटिंग्स, 1080p हाई सेटिंग्स और 1080p अल्ट्रा सेटिंग्स में अराउंड 60 टू 100 FPS आप ये तमाम गेम्स जितनी भी हैं वो आप खेल सकते हैं। तो वक्त ज़ाया नहीं करते, वीडियो शुरू करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताता हुआ चलूँ कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें तो और बेल वाले आइकन को ज़रूर दबा लें। तो जो इस बिल्ड में मैंने प्रोसेसर यूज़ किया है वो यूज़ किया है इंटेल i7 2600। अब इंटेल i7 2600 है तो हमें यहाँ से ये चीज़ क्लियर हो जाती है कि ये सैंडी ब्रिज है। सेकेंड जनरेशन का जो कोड नेम है वो सैंडी ब्रिज होता है, और ये LGA सॉकेट LGA 1155 के लिए ये प्रोसेसर डिज़ाइन किया गया है इंटेल वालों की जानिब से। अब इसकी स्पेसिफिकेशन की तरफ आते हैं तो ये प्रोसेसर 4 नंबर ऑफ़ कोर्स एंड 8 नंबर ऑफ़ थ्रेड्स के साथ आता है, और प्रोसेसर की जो बेस फ्रीक्वेंसी है वो 3.4 गीगाहर्ट्ज़ होती है, और जो टर्बो फ्रीक्वेंसी है वो है 3.8 गीगाहर्ट्ज़। जो इसकी कैश मेमोरी है वो 8 मेगाबाइट है, और TDP 95 वाट है। तो यहाँ पे अब जो TDP है जो 95 वाट है, ये मैं आपको अगली वीडियो में बताऊँगा कि TDP क्या होती है। वैसे अगर मैं आपको बताऊँ कि तो TDP कहते हैं थर्मल डिज़ाइन पावर को, और ये प्रोसेसर 32 गीगाबिट्स ऑफ DDR3 मेमोरी सपोर्ट करता है। और इसमें जो हमें iGPU मिलता है, मिसाल के तौर पर आप अभी ग्राफिक कार्ड नहीं ख़रीदना चाहते तो इसमें जो हमें iGPU मिलता है डिस्प्ले करने के लिए वो हमें मिलता है Intel HD 2000। तो ये प्रोसेसर है जो कि राउंड अबाउट 12K में हमें मिलता है। यह हमारा 60,000 का बजट ऐसा एक बजट है जिसमें हम चाहें तो प्री बिल्ड पीसी भी ले सकते हैं और चाहें तो कस्टम बिल्ड भी ले सकते हैं। तो ये चॉइसेस होती हैं, क्योंकि मैं इस बिल्ड में चूँकि हम RGB बिल्ड कर रहे हैं तो हम कस्टम बिल्ड करेंगे। मैं ये रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप प्री बिल्ड पीसी लें जो कि पहले से बना बनाया पीसी होता है। मैं आपको रिकमेंड नहीं करता, क्योंकि उसमें होता ये है कि बाज़ औक़ात जो सेलर होता है ना, वो मोबो जो कि मदरबोर्ड होती है हमारी, उसको अगर तो वो रिपेयर नहीं है यानी कि वो डैमेज है तो वो उसको रिपेयर करके आपको सेल कर देता है, जिसकी वजह से उसकी जो लाइफ टाइम होती है वो कम होती है। तो मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि आप कस्टम पीसी बिल्ड करें। तो यहाँ पर जो इस बिल्ड में मैंने जितनी रैम यूज़ किया है वो हमने की है 8GB की DDR3 मेमोरी, जो कि कॉस्ट अराउंड करती है 3.5K। अभी हम आगे इसको बढ़ा भी सकते हैं क्योंकि हमारे बजट पे डिपेंड करता है। अगर हमारा बजट राउंड अबाउट 60K से पहले तक रहता है यानी कि 55 तक भी जाता है तो 54 तक भी जा सकता है, तो हम इसको 16GB तक भी कर सकते हैं। अगर आप 16 गीगाबिट तक कर सकते हैं तो आप 16 गीगाबिट तक करें, वरना आप 8 गीगाबिट तो लाजमी करें। तो इस बिल्ड में जो हमने PSU इस्तेमाल किया वो की है VS450, जो कि 3K में मिल जाती है इजीली, यूज़ में भी आप ले सकते हैं। ये कॉर्सेयर की VS सीरीज़ है जो कि 450 वाट की है। इसमें आपको PCI एक्सप्रेस भी मिलता है, इसके अलावा आपको CPU के पिन और जितने भी हमारे पिन्स होते हैं वो भी आपको मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी सारी डिटेल मिल जाएगी। तो इसके अलावा PSU में आप कॉर्सेयर VS 550 वाट की भी SMPS भी यूज़ कर सकते हैं, जो कि कॉस्ट अराउंड 5K करती है। इसके अलावा आप कूलर मास्टर लाइट 500 वाट PSU भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस बिल्ड में जो हमने HDD यूज़ किया यानी कि हार्ड डिस्क ड्राइव वो हमने 1 TB की यूज़ किया है, जो कि कॉस्ट अराउंड 3K में करती है। आप इस बिल्ड में अगर आप चाहें तो आप अपनी रैम 16 गीगाबिट्स तक ना करने के बजाय आप अपनी SSD भी लगा सकते हैं 250GB, क्योंकि SSD स्पीड के ऊपर मैटर करती है। तो ये सारी बिल्ड थी। अब हमारा मेन कंपोनेंट जो कि प्रोसेसर रह जाता है, GPU रह जाता है सॉरी। तो GPU हमारे पास दो चॉइसेस आती हैं, जो कि NVIDIA होती है और AMD होती है। तो अभी जितना मैंने आपको पीसी बताया वो कॉस्ट अराउंड 31K करता है। अगर आप कस्टम पीसी बिल्ड कर रहे हैं तो वो कॉस्ट अराउंड 31K करता है। तो अभी भी हमारे पास रिमेनिंग बजट 25K के राउंड अबाउट रहता है। तो यहाँ पर जो GPU हम यूज़ कर रहे हैं वो कर रहे हैं AMD का RX 580 8GB वेरिएंट, जो कि बॉक्स में आपको 25K मिल जाता है। तो इसकी स्पेसिफिकेशन मैं आपको बताता हूँ। जो RX 580 की बेस क्लॉक है वो
1256 मेगाहर्ट्ज़ है और जो बूस्ट क्लॉक है वो 1340 मेगाहर्ट्ज़ है जो कि फाउंडर्स एडिशन वाली है। और इसकी जो मेमोरी साइज़ है वो 8 GB GDDR5 है और मेमोरी बैंडविड्थ 256 गीगाबाइट्स पर सेकंड है और जो TDP है वो 185 वाट है। तो ये पीसी आपकी ये जितनी भी गेम्स हैं जो कि 1080p पे आप खेलना चाहते हैं, ये तमाम गेम्स आपकी 1080p अल्ट्रा सेटिंग्स पे अराउंड 80 to 90 FPS ये आपको स्मूथ गेमिंग करवा सकता है, क्योंकि RX 580 एक ऐसा वाहिद ग्राफिक कार्ड 2030K के अंडर और बॉक्स में आता है जो कि 1050 Ti 4GB को भी टक्कर देता है और 1060 के इक्वल परफॉर्मेंस देता है। क्योंकि अभी ही हमारे 2000 सीरीज़ आई हैं RTX NVIDIA की, तो वो अभी बहुत ज़्यादा कॉस्टली हैं, तो लोग अभी भी 1000 सीरीज़ में ही हैं। तो लोग अगर कोई सेल करता है, कोई आपको पर्सन सेल कर रहा है 30K में, तो वो बहुत कॉस्ट अभी कर रहा है, क्योंकि जब 1060 लॉन्च हुआ था तो वो 30,000 में ही हुआ था, तो वो आपको राउंड अबाउट पूरे में ही सेल कर रहा है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप RX 580 8GB वेरिएंट जो मैंने आपको बताया है ये आप बाई कर सकते हैं। ये आपको यूज्ड में इजीली 20K में मिल जाएगा, आप OLX पे भी सर्च कर सकते हैं। आई होप कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें मेरे इस चैनल को, क्योंकि मैं ऐसी वीडियोज़ लेके आता रहता हूँ। और वीडियो बंद करने से पहले मैं आपको ये बताता हुआ चलूँ कि अगर आपको कोई मसला है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कर सकते हैं। मैं उसके ऊपर अगर तो डेडिकेटेड वीडियो बनने वाली हुई तो मैं बना दूंगा, अदरवाइज़ मैं आपको कमेंट में रिप्लाई ज़रूर कर दूंगा। तो यही थी आज की वीडियो। अपना बहुत बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। मैं आपको अगली वीडियो में मिलूँगा। अल्लाह हाफिज़।